बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है नसगीर और आप देख रहे हैं anaskashmiri यूट्यूब चैनल। इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज़ है जो कि फैसलाबाद में ज़लज़ला आया है अभी इसके गिरदोनवाह में भी बहुत ज़्यादा ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, एबटाबाद, सवात, मानसेरा, बटग्राम, मालाकंड और बहुत सारे शहरों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं, जिसकी शिद्दत जो बताई गई है 6.4 रिकॉर्ड की गई है। तो ये ज़लज़ला पाक अफ़गान सरहद पर आया। ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। लाहौर और इस्लामाबाद समेत दीगर शहरों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए, जिससे लोगों में खौफ व हिरास फैल गया और कलमा तैयबा का विर्द करते हुए लोग अपने घरों से बाहर भी निकल आए। इसके अलावा नई दिल्ली में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर समेत कई शहरों में ज़लज़ले के ये झटके महसूस किए गए। महकमे मौसमियात का ये कहना है कि लोअर दीर में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। इसके अलावा दीगर कई ऐसे शहर हैं जहाँ पर ये ज़लज़ला महसूस किया गया है, जिनमें बन्नू, मर्दान, मानसेहरा, एबटाबाद के शहर भी शामिल हैं। इसके अलावा भारत में नई दिल्ली तक ये ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के दीगर शहरों में ये ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। कुछ देर पहले ये ज़लज़ला आया और इसके बायस लोगों में खौफ व हिरास भी फैला। लोग अपने घरों से कलमा तैयबा का विर्द करते हुए बाहर निकल आए और न सिर्फ ये पाकिस्तान बल्कि भारत के कई शहरों में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं।